नजरेन कराम वालेकुम उर्दू टीचर में आपको खुश आमदीद कहते हैं और मुख्तर से लेक्चर के साथ मैं शरीफ चताली आपकी खदमत में हाजिर हूँ आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि किसी भी शख्सियत किरदार या फनपारे का नफ्सियाती जायजा कैसे लेते हैं कुछ सवालात मुझसे पूछे गए खूस उन तलबा की तरफ से जो अभी तहकीकी काम सर अंजाम देना चाहते हैं उनका पूछना ये था कि नफ्सियात का ताल्लुक फ़िक्र से है तो फिर फिक्री और नफसियाती जायजे में बेसिकली बुनियादी तौर पर फ़र्क क्या होगा तो आज इनशा हम इस पर बात करेंगे सबसे पहले हम नफ्सियात के बारे में जानने की कोशिश करते हैं लेकिन नफ्सियात जहन का इलम है इसमें इंसानी जहन इंसानी सोच इंसानी रवैया और जज्बात के बारे में बात की जाती है और जानने की कोशिश की जाती है और जब भी हम किसी भी आ, फन पारे या शख्सियत का नफसियाती जायज़ा लेते हैं तो हम उन महरिका को देखते हैं या आ, उस पस मंज़र उस बैकग्राउंड को देखते हैं जिसकी वजह से आ, वो फ़न पारा हमारे सामने आया है या मुसनफ़ का जो रवैया है या उसके जज्बात हमारे सामने आए हैं तो नफसियात में वैसे आ, फ्राइड ने जहन को तीन हिस्सों में तकसीम कर दिया है या तीन खानों में तकसीम कर दिया है एक शुरू है एक तहत शशर है और एक लाशर है और फ्राइड के मुताबिक सबसे ज़्यादा ताकतवर जो है वो लाशूर है यानी हम जो भी काम सर अंजाम देते हैं या जो जज्बात हमारे सामने आते हैं आ, उनकी कोई ना कोई वजह हमारे लाशूर में पड़ी होती है मिसाल के तौर पर कोई शख्स जो बच्चों की बेहतरी के लिए काम करता है या हकूक़ नस्बाँ के लिए सरगर्म है तो उसके लाशूर में कोई ना कोई पॉइंट होता है कोई ना कोई ऐसी वजह होती है जिसकी वजह से वो ये काम सर अंजाम दे रहा है या उसके जज्बात हमारे सामने आते हैं जिस तरह एक मिसाल मैं आपको दे दूं कि बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो सिनफ नाजुक से नफरत करते हैं औरतों से नफरत करते हैं जब उनके जहन को छाना जाता है और उनकी नफ्सियात को जानने की कोशिश की जाती है तो ये बात सामने आती है कि उनकी ज़िंदगी में किसी नाजुक ने उसके साथ कोई धोखा किया था या नानसाफ़ी की थी जिसके बाद आ, वो इस नाजुक से नफ़रत महसूस करते हैं और कुछ लोग ऐसे होते हैं जो हर वालिद से नफ़रत करते हैं या वालिद उनको बुरा लगता है ऐसे नफसियाती लोग भी मौजूद हैं और उनका जब जहनी कैफियत जानने की कोशिश की गई तो पता चला कि उनके वालद ने उनके साथ नाइंसाफ़ी की थी या उनकी वालदा पर कोई किया था जिसकी वजह से वो अपने वालिद से नफरत उन्होंने महसूस की और इसी तरह तमाम जो वालदे हैं या वालद हैं उनके ख़िलाफ़ उन्होंने नफ़रत महसूस की तो ऐसी जज्बात को ऐसी जहनी कैफियत को हम नफसियात कह सकते हैं अब आगे बढ़ते हैं और ये देखने की कोशिश करते हैं कि नफसियाती जायज़ा हम कैसे लेते हैं तो जिस तरह मैंने आपको बताया कि जब हम तख्लीक को सामने रखें आ, अफसाना हो नावल हो उसको सामने रखें और उसमें हम देखें कि इसमें मुसनफ़ ने आ, क्या कहने की कोशिश की है मिसाल के तौर पर अगर किसी मुसनफ़ ने इंसानों को काबिल नफ़रत बनाकर पेश किया है तो फिर हम ये जानेंगे ये समझेंगे कि इस मुसन्फ़ की नफ्सियात में ये शामिल हैं इसके पस मंज़र में कोई ऐसी ऐसा वाक़ मौजूद है मुसनफ़ ने किसी ऐसे वाक़े का सामना किया होगा कि जिसकी वजह से इसने इंसानों के हवाले से नफरत महसूस की यह ऐसा होता है कि रिश्तों से कोई मुसनफ़ को जब हम उसकी तस्नी को पढ़ते हैं तो उसमें यह बात सामने आती है कि यह मुसन्फ़ जो है रिश्तों में बेवफाई तलाश करने की कोशिश की है तो फिर हम ये जानने की कोशिश करेंगे कि इस मुसन्फ़ के साथ ऐसा क्या वाक़ पेश आया जिसके इसके लाशोर में या शोर में मौजूद है जिसकी वजह से ये रिश्तों की बेसबाती का तस्करा कर रहा है या रिश्तों की बेवफाई का ये तस्करा करता है तो यही नफसियाती जायज़ा होता है तो अब यह सवाल उठता है कि नफ्सियाती जायजा और फिक्री जायजा में फिर फ़र्क क्या होगा देखें फ़िक जो है वो वाजह चीज़ है वो सामने होता है मिसाल के तौर पर कोई मुफ़ बच्चों के हकूक़ के हवाले से बहुत ज़्यादा कहानियां लिखता है और लड़ रहा है तो ये तो फिक्र तो सामने है हम ये कहेंगे कि मुसनफ़ की जो मुसन्फ़ का जो फिक्र जायजा है वो ये है कि वो बच्चों के हकूक़ के लिए लड़ता है वो बच्चों के हकूक़ का एक अम्बरदार है और उन्होंने इसलिए ये कहानियाँ लिखी है ताकि माशरे में जो बच्चों के साथ ना इंसाफी होती है या जुल्म होता है इसका ख़ात्मा हो सके उसकी फिक्र सामने आ गई लेकिन जब हम इसका नफ्सियाती जायज़ा लेंगे तो फिर हम वो मुहरिक जानने की कोशिश करेंगे वो उसके जहन में जो चीज़ पड़ी होती है या वजह पड़ी होती है उसको हम देखने की कोशिश करेंगे हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि यह मुनफ़ बच्चों के हक़ूक़ के लिए जंग क्यों लड़ रहा है जब हम डीपली जाएंगे तो हमें पता चलेगा कि मुसन की ज़िंदगी में कोई ना कोई ऐसा वाक़ रनुमा हो चुका था जिसकी वजह से इसने बच्चों के लिए लिखना शुरू कर दिया यानी बचपन में इसके साथ कोई नासाफ़ी हुई होगी जुल्म हुआ होगा तो फिर आ, उसके लशूर में ये चीज़ बस गई और उसने बच्चों के लिए लिखना शुरू कर दिया इस तरह बहुत दफ़ा ऐसा होता है कि बहुत से जो मुसनफीन है वो हकूक नस्बाँ के लिए लिखते हैं औरतों के हकूक के लिए तो फ़िक्री जो में हम सिंपली कह देंगे कि मुसनफ़ चूँकि ख़वान के साथ हमदर्दी रखता है इसलिए वो ख़ातन के हकूक़ के लिए लिख रहा है ताकि ख़वान के साथ इंसाफ़ी ना हो धुलम ना हो लेकिन जब नफसियाती तौर पर हम इसका जायज़ा लेंगे तो हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि मुसनफ़ जो है वो आ, उन ख़ीन की जब कहानी लगता है तो कौन सी नफ्सियाती कैफ़िया को सामने लगता है ले आता है एक दूसरी बात यह है कि मुसनफ़ का की सोच क्या है यानी उसके लाशोर में क्या पड़ा हुआ था असल महर्रिक क्या था कि जिसकी वजह से वो ख़ीन के हकूक़ के लिए जंग लड़ रहा है तो मुख्तर तौर पर हम ये कह सकते हैं कि जो फ़िक्री जायज़ा होता है या इंसान की जो फिक्र होती है वह सामने होती है सबको नज़र आती है और नफ्सियात जो है वो जहन के अंदर छुपा होता है बस से पर्दा होता है और जब हम नफ्सियाती जायज़ा लेते हैं तो उसके जज्बात को उसकी ज़हनीत को और उसके ज़िंदगी में रोनुमा होने वाले वाक़ियात को पढ़ने की कोशिश करते हैं जानने की कोशिश करते हैं जैसे एक और मिसाल मैं आपको दे दूँ मिसाल के तौर पे हम किसी किरदार का नफसियाती जायज़ा लेते हैं तो हम ये देखते हैं कि वो किरदार एक खातून किरदार है और उसकी शादी हुई है और वो शोहर से बहुत डरती है खौफ महसूस करती है अब जब हम इसको जो है फिक्री जायजा लेंगे तो सिंपली हम यही कहेंगे कि चूंकि सिनफ नाजुक है ख़ातून है और शोहर गुस्से वाला है तो उस उससे ज़ाहिर है वो डरती है लेकिन नफ्सियात की हम बात करें तो इसमें कोई ना कोई ऐसा वाक़ छुपा होता है मिसाल के तौर पर बचपन में इस खातून के साथ कोई वाकया हुआ था इसका बाप जो इसके वालिद बहुत गुस्सनाक होते हैं और उसके वालदा पे वो जुल्म करते हैं उसको मारते पीटते हैं और ये उसके लाशोर में ये चीज़ बस गई है और जब इसकी शादी होती है तो वो अपने शोहर से इसी वजह से डरती है तो इसी तरीके से हम किसी भी किरदार की जो नफसियात है उसको जानने की कोशिश करते हैं समझने की कोशिश करते हैं और किसी भी फनकारे को भी जब हम किसी फनकारे का नफसियाती जायज़ा ले लें तो इसी तरीके से हम उसका जायज़ा ले सकते हैं तो ये आज का हमारा महत्सर सा लेक्चर था इस हवाले से कोई भी राय हो तो बराह करम ज़रूर बताइएगा बहुत शुक्रिया हाफिज़